दोस्तों, यूनिवर्स के अंत के बारे में काफ़ी सारी थियरीज दी गई हैं, जिनमें से एक है द बिग क्रंच थियरी। आप सबको पता होगा कि यूनिवर्स एक्सपैंड हो रहा है और इसकी स्पीड को एक्सीलरेट कर रहा है डार्क मैटर। लेकिन अगर डार्क मैटर समय के साथ खत्म होता जाएगा तो ग्रेविटी यूनिवर्स में सबसे डोमिनेटिंग फोर्स बन जाएगी। इसके कारण यूनिवर्स का एक्सपेंशन भी स्लो डाउन होकर एक पॉइंट पे रुक जाएगा। लेकिन ग्रेविटी की वजह से यूनिवर्स कंप्रेस होकर छोटा होने लगेगा। आखिर में बिग क्रंच से पहले सारे सुपर मैसिव ब्लैक होल्स मिलके एक सुपर मैसिव मेगा ब्लैक होल का फॉर्मेशन करेंगे, जिसमें यूनिवर्स का पूरा मास होगा और बिग क्रंच के बाद सब कुछ एक पॉइंट में समा जाएगा। इसको सपोर्ट करती हुई द बिग बाउंस थियरी के मुताबिक बिग क्रंच और बिग बैंग एक साइक्लिक प्रोसेस है और यह पहले भी काफ़ी बार हो चुका है।